Welcome back to physics class, and in this video lecture we will cover charging by induction and properties of charges. In charging by conduction, a metallic body actually touches another charged body. But in charging by induction, there is no contact of two bodies. As you may see here, there is a glass rod which is positively charged and a metallic sphere mounted on an insulating stand. They are far away. Now when we bring this metallic sphere near to glass rod, what happens? Free electrons in the sphere moves towards the that surface where glass rod is located. So to the near end of glass rod, negative charge is accumulated on the surface of metallic sphere. Since electron has been transferred from the right hand side surface to the left hand side surface, so left hand side surface becomes negatively charged and right hand side surface becomes positively charged. Here no protons are not moving, only free electrons are moving. Now keeping this glass rod near to metallic sphere, touch the right hand of metallic sphere by hand or connect it to the ground with the help of a copper wire. In this way, what happens? Electrons comes from earth and neutralize this positive charge, so this end becomes neutral. Get the sphere from the earth and remove the glass rod. In this way, metallic spheres becomes negatively charged. Here it is clear that in induction, charged body gains charge opposite to that of which body induces charges on it. For example, यहाँ क्या है, glass rod में कैसा charge है, plus. तो induced charge कैसा हुआ, minus और plus. फिर जब metallic sphere को earth से connect किया तो earth से electron है और उन्होंने इस plus charge को neutral कर दिया. अब हम glass rod को जब अलग कर देते हैं तो ये negative charge पूरे sphere में spread हो जाता है. तो यहाँ जो induce कर रही है body charge, वो क्या है, glass rod है जिसमें positive charge है, और जो बॉडी चार्ज गेन कर रही है उसमें कैसा चार्ज आया, नेगेटिव चार्ज आया. तो इंडक्शन की दो क्वालिटी हैं, क्या है, पहले तो बॉडी डायरेक्ट टच में नहीं आती है जिस बॉडी को चार्ज करना है, एंड सेकंड थिंग, बॉडी गेट्स दी अपोजिट चार्ज. जैसे कि यहाँ ग्लास रॉड में प्लस चार्ज है तो स्फीयर में निगेटिव चार्ज आ रहा है. दिस इज कॉल्ड चार्जिंग बाई इंडक्शन बिकॉज चार्ज इज इंड्यूस्ड. Here you may see in NCERT book two metallic spheres mounted on insulating stands. First are in contact, then a positively charged body is kept near to A. So electrons from B moves towards A at its left hand side surface. So left hand side surface of A becomes negative and right hand side of sphere B becomes positive because positive charge of charged body is attracting free electrons. Now keeping this charged body near to A, separate these spheres. यहाँ देख रहे हैं sphere अलग अलग कर दिए गए हैं. तो ये नेगेटिव चार्ज दूर क्यों नहीं जा रहा है, क्योंकि जो पास में रखी चार्ज बॉडी में प्लस चार्ज है वो इसको अपनी ओर अट्रैक्ट की है, तो इसको दूर नहीं जाने दे रहा है. ए और बी कैसे किए गए, सेपरेट कर दिए गए. आफ्टर दैट सेपरेटिंग ए एंड बी, चार्ज बॉडी इज रिमूव्ड. चार्ज बॉडी यहाँ देख रहे हैं हटा दी गई है. तो अब क्या है कि एक में निगेटिव चार्ज देख रहे हैं थोड़ा सा शिफ्ट होके फिर इधर आ गया राइट हैंड साइड में, और बी का प्लस चार्ज किधर शिफ्ट होके आ गया है, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ. क्यों, क्योंकि इसका ए का निगेटिव चार्ज बी के पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट कर रहा है.
उसके बाद इन दोनों स्पर्श को और दूर कर देंगे तो ए में कैसा चार्ज आ गया नेगेटिव, बी में कैसा चार्ज आ गया पॉजिटिव। तो ए में चार्ज कैसे इंड्यूस हुआ, दिस इज चार्जिंग बाय इंडक्शन। इसको एक्सप्लेन किया है दो मेटेलिक स्फीयर्स को लेके। एनसीईआरटी की प्रॉब्लम नंबर सॉल्व प्रॉब्लम नंबर एग्जांपल 1.1 देखिए, हाउ कैन यू चार्ज ए मेटल स्फीयर पॉजिटिवली विदाउट टचिंग इट। आई एम नॉट रीडिंग द आंसर, जस्ट लुक एट द डायग्राम। इन डायग्राम नंबर ए यू मे सी ए मेटेलिक स्फीयर माउंटेड ऑन एन इंसुलेटिंग स्टैंड। फिर देख रहे हैं एक नेगेटिवली चार्ज बॉडी लाई गई है, जैसे प्लास्टिक की रॉड ला सकते हैं किससे, वूल से रब करके इसके पास। तो इसके लेफ्ट हैंड एंड में प्लस चार्ज आ गया क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन किधर मूव कर गए, राइट हैंड साइड की तरफ, बिकॉज ओनली फ्री इलेक्ट्रॉन्स कैन मूव। जब फ्री इलेक्ट्रॉन मूव कर गए तो लेफ्ट हैंड साइड पॉजिटिव हो गई, राइट हैंड साइड निगेटिव हो गई। उसके बाद थर्ड एग्जाम्पल में देखिए, स्फीयर को ग्राउंड किया गया, अर्थ किया गया, इसको बाय टच भी कर सकते हैं अगर चार्ज ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसमें दिखलाया गया एक वायर को जोड़ दिया है, कंडक्टिंग वायर को अर्थ से। तो जितना भी नेगेटिव चार्ज है इलेक्ट्रॉन वो कहाँ चले गए, अर्थ में। अब इसके बाद इस नेगेटिव चार्ज रॉड को दूर कर देते हैं तो पूरे स्फीयर में प्लस चार्ज यूनिफॉर्मली स्प्रेड हो जाता है। क्यों, क्योंकि ये कैसा है, कंडक्टिंग है। अगर ये कंडक्टिंग ना होता तो ऐसा नहीं होता, कंडक्टिंग है तो पूरा प्लस चार्ज इसमें। तो इसमें क्या किया गया है, यहाँ पर इस स्फीयर को विदाउट टचिंग बाय इंडक्शन प्लस चार्ज दिया गया है। तो एक बार फिर से सुने, जो कंडक्शन में चार्ज आता है सेम चार्ज आता है। जैसे अगर ये नेगेटिवली चार्ज बॉडी इस स्फीयर ए को टच कर देती तो इससे नेगेटिव चार्ज इसमें आ जाता है, लेकिन इंडक्शन से कैसा चार्ज आता है, उसका जस्ट अपोजिट चार्ज आता है। नाउ मूव टू बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। इलेक्ट्रिक चार्ज हैज़ थ्री बेसिक प्रॉपर्टी। वन इज एडिटिविटी ऑफ चार्ज, वी कैन एड चार्जेस लाइक बाई द रूल्स ऑफ एलजेब्रा। सपोज ए बॉडी हैज़ प्लस 4 माइक्रोकूलम चार्ज अदर, एंड इफ यू गिव इट माइनस 1 माइक्रोकूलम चार्ज, नेट चार्ज विल बिकम 3 माइक्रोकूलम। दिस इज एडिटिविटी ऑफ चार्जेस। Suppose a system has two charges Q1 and Q2, then total charge will be equal to Q is equal to Q1 plus Q2. If a system contains n point charges Q1, Q2, Q3 up to Qn, then total charge of the system is obtained by adding algebraically. मीन्स एलजेब्रा के रूल की तरह ऐड करेंगे, अगर प्लस है तो प्लस, माइनस हो तो माइनस, ऐसे ऐड करते चले जाएंगे। तो Q will be equal to Q1 plus Q2 plus Q3 plus up to Qn. Look at this numerical problem. Let Q1 is equal to plus 2 microcoulomb, Q2 is equal to plus 1 microcoulomb, Q3 is equal to minus 5 microcoulomb. Then total charge Q will be equal to plus 2 microcoulomb, plus 1 microcoulomb, minus 5 microcoulomb. This comes equal to minus 2 microcoulomb, because 2 plus 1 becomes 3 and 3 minus 5 becomes minus 2. Second property, charge is conserved. When we rub a glass rod with silk, some electrons moves from glass rod to silk. In this way, glass rod becomes positively charged and silk becomes negatively charged. तो चार्ज लूजेस बाय ग्लास रॉड कम्स इनटू सिल्क एंड इन दिस वे टोटल चार्ज इज कंजर्व्ड। फर्स्ट टोटल चार्ज ऑफ द सिस्टम वाज जीरो, देन आफ्टर चार्जिंग टोटल चार्ज ऑफ द सिस्टम विच इज ग्लास रॉड एंड सिल्क इज आल्सो जीरो। दे अपीयर सेपरेटली, प्लस चार्ज इन ग्लास रॉड एंड माइनस चार्ज इन सिल्क, बट देयर सम इज इक्वल टू जीरो। When electrons transfer from glass rod to silk, then electrons transfer from glass are not created. Number of electrons from glass rod transferred is equal to number of electrons gained by silk. So net charge of the system which is glass
and silk is zero. Third property is quantization of charge. Experimentally, it is established that all free charges are integral multiple of a basic unit of charge denoted by small e. Thus, charge q on a body is always given by q is equal to n into e, where e is charge on one electron. देखो ये क्लियर है कि किस अगर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होगा तो एक दो तीन चार पाँच ऐसा नहीं होगा कि आधा इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाए. तो जब भी चार्ज आएगा वो ई के सिंपल मल्टीपल में होगा, वेयर एन इज स्टैंड्स फॉर प्लस वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर प्लस फाइव. इफ़ ए बॉडी इज़ लूजिंग इलेक्ट्रॉन एंड इफ़ ए बॉडी इज़ गेनिंग इलेक्ट्रॉन देन एन विल बी इक्वल टू माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री माइनस फोर माइनस फाइव. तो दिस विल बी सिंपल मल्टीपल ऑफ एन. ऐसा नहीं हो सकता कि आधा इलेक्ट्रॉन चला जाए, किसी बॉडी में साढ़े तीन इलेक्ट्रॉन आ जाए, साढ़े चार इलेक्ट्रॉन आ जाए, ये पॉसिबल नहीं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन टूट के नहीं आता. इलेक्ट्रॉन जब भी ट्रांसफ़र होगा पूरा का पूरा ट्रांसफ़र होगा, बिकॉज इट इज़ स्मॉलेस्ट पार्टिकल. सो स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ चार्ज इज़ स्मॉल ई विच इज़ इलेक्ट्रॉन. चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू 1.6 इंटू 10^-19 कूलाम. 1 coulomb is the charge flowing through a wire in 1 second if the current is 1 ampere. अगर किसी वायर में करंट 1 ampere फ्लो हो रही है तो एक सेकेंड में उसके किसी क्रॉस सेक्शन से जितना चार्ज पास होता है वो 1 coulomb होता है. हेयर वी यूज द फार्मूला I इज इक्वल टू क्यू अपॉन टी. आई इज इक्वल टू क्यू बाई टी. Therefore, Q is equal to IT. If I is 1 ampere, T is 1 second, then C is equal to 1 ampere second. Q is equal to 1 ampere second. And 1 ampere second is known as coulomb. This is definition for 1 coulomb. तो अगर किसी बॉडी में एक कोलाम चार्ज है नेगेटिव, इसका मतलब क्या, उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे. इफ़ ए बॉडी हैज़ माइनस वन सी चार्ज देन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एन इज इक्वल टू क्यू बाई ई. एन इज इक्वल टू 1/1.6 इंटू 10^-19 विच इज इक्वल टू 6.25 इंटू 10^18 इलेक्ट्रॉन्स. नाउ इफ ए बॉडी कंटेन्स एन वन इलेक्ट्रॉन्स एन इन टू प्रोटॉन्स देन नेट चार्ज ऑन द बॉडी विल बी इक्वल टू एन टू इंटू ई प्लस एन वन इंटू माइनस ई विच इज इक्वल टू एन टू माइनस एन वन इंटू ई. Now at microscopic level, discrete nature of charge is visible. But in real life, we deals with the charges which are in micro coulomb. So at microscopic level, जिसको हम हिंदी में अगर कहेंगे तो स्थूल रूप से, सूक्ष्म रूप से, microscopic सूक्ष्म रूप से, microscopic स्थूल रूप से. तो अगर बहुत ज़्यादा चार्ज है जैसे दो माइक्रो कूलाम, तीन माइक्रो कूलाम, तो एट दिस लेवल, एट मैक्रोस्कोपिक लेवल, चार्ज इज अपीयर्स कंटिन्यूअस एंड इट्स डिस्क्रीट नेचर डिसअपीयर्स. डिस्क्रीट नेचर इज़ नॉट डिस्ट्रॉयड, इट ओनली डिसअपीयर्स. क्योंकि चार्ज तो फिर भी ई के ही मल्टीपल में है, लेकिन वो इतने ज़्यादा हैं, जैसे अगर किसी कापी में हम लाइन खींचें और उन लाइनों को पास से देखें तो वो दूर दूर दिखेंगी, अलग अलग सेपरेट मालूम पड़ेंगी. लेकिन उन्हीं को अगर बहुत दूर से देखते हैं तो लाइनें कैसी दिखती हैं, एक सी मालूम पड़ती हैं, ऐसा लगता है कंटिन्यूअस है. तो दिस इज़ ऑल अबाउट प्रॉपर्टीज ऑफ चार्जेस विच आर एडिटिव, कंजर्वेटिव नेचर ऑफ चार्ज एंड क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज. क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज मीन्स चार्ज अपीयर्स इन डिस्क्रीट फॉर्म. इन नेक्स्ट लेक्चर we will start with fundamental law of electrostatic force which is Coulomb's law. Revise this topic with your book
थैंक्स।